बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहो, आबाद रहो, जहाँ भी रहो, हैप्पी रहो एंड हेल्दी रहो। वेलकम करते हैं आपको देसी फैमिली देसी किचन में। जनाब आज जो आपके साथ रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो है फ्रेंच फ्राइज़। कैसे बनती हैं अफ्तारी में ज़बरदस्त मज़ा देने वाली। ठीक है, पकौड़े समोसों के अलावा कुछ इस तरह के भी होने चाहिए जो क्रिस्पी और खस्ता और मज़ेदार हो, हल्की फुल्की हो। ठीक है, फ्राइज़ तो हर कोई काट लेता है, कोई मसला नहीं। ठीक है, टाइम की बचत को करते हुए मैंने इस तरह के फ्राइज़ काट लिया। अगर वज़न में देखा जाए तकरीबन मेरे पास 1 किलो आलू है। बड़े बड़े 4 आलू ले लिए, 1 किलो इनका वज़न था। ठीक हो गया। सबसे पहले क्या करेंगे, हल्का सा डालेंगे इसके अंदर बेसन। बेसन को मैंने छान के रखा होगा साफ़ सुथरा। बेसन आप जब भी लें अच्छी क्वालिटी का लें। ठीक है, अच्छा होना चाहिए। या कोशिश करें आप चने की दाल ले लें और आराम से पिसवा लें। ठीक है, वो सबसे अच्छा है। ये चला गया। और साथ ही मैं जनाब डालूंगी कॉर्नफ्लोर के 2 चम्मच। ठीक हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। कॉर्नफ्लोर के 2 चम्मच। क्रिस्पी तो बनाना है ना, क्रिस्पी खस्ता मज़ेदार बनेगी। ये 2 चम्मच चले गए मेरे कॉर्नफ्लोर के। अभी इसके अंदर मैं डालती हूँ धनिया। ठीक हो गया, धनिया मैं डालूंगी। मेरे पास फ्रेश धनिया और मेथी घर की तोड़ी है, ये देखिए फ्रेश है। ठीक है, मैं इंशाल्लाह ताला इसी को काटती हूँ। मिर्च मसालों की बारी आती है फिर वो आपको दिखाती हूँ। जिसमें बरीक बरीक आप काट लें, बस सब्ज़ी के लिए बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, मैं इंशाल्लाह ताला काटती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। अच्छा, 3 से 4 मिर्च हैं मोटी मोटी कूट ली है, ये डाल देंगे। ठीक है, काट के डालेंगे तो वो आपस में जुड़ेंगी नहीं, तो मोटी मोटी थोड़ी सी कूट लें। अच्छा जनाब, क्या जाएगा, दड़ा मिर्च आधा चमचा, नमक अकॉर्डिंग के मुताबिक 1 चम्मच। ठीक है, आधा चम्मच मैं डालूंगी हल्दी पाउडर, घर की पीसी हुई हल्दी है, इसकी रेसिपी अपलोड की हुई है। आधा चम्मच मैं सुरख मिर्च डालूंगी। ठीक है, आधा चम्मच मैं चाट मसाला डालूंगी। इसको करती हूँ मिक्स करके फिर इंशाल्लाह आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, हाथ की मदद से मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया, लेकिन मैंने इसमें भी पानी नहीं डाला क्योंकि आलू के अंदर पानी होता है। मैंने धोते ना खुश्क करने की ज़रूरत है ना कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जल्दी से काटें आलू को, धोएं और इस तरह मिक्स कर लें। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि बेसन अच्छी तरह इसकी कोटिंग हो जाए। ठीक है, ये देखें, ज़्यादा नहीं करना, बस इतना हो कि बेसन इसके ऊपर लग जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना आपने। ठीक है, ये धनिया वगैरह जो मेथी डाली है ना, मिर्चें वगैरह डाली हैं, वो अच्छी तरह इसकी कोटिंग हो जाए। मैं इंशाल्लाह करती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, अच्छी तरह मिक्स हो गया। मैंने बस वही आपके सामने पानी डाला था, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मिर्च मसाले इसके अंदर मिक्स किए हैं, पानी वो भी छोड़ेंगे। तो छोड़ने से पहले हम इंशाल्लाह ताला इसको जल्दी जल्दी फ्राई कर लेते हैं। ठीक है, ऑयल मेरा गर्म हो चुका है, ये इस तरीके से आप डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक हो गया, बहुत मज़े के ये बनने वाले क्रिस्पी। ठीक है, मैं इंशाल्लाह ताला इनको डालती हूँ। ना तेज़ आंच पे करना है और ना आपने हल्की आंच पे करना है। हल्की पे करेंगे तो अंदर बहुत ज़्यादा ऑयल रच जाएगा, और अगर तेज़ पे करेंगे ऊपर से कलर ख़राब होगा। कलर ख़राब नहीं होने देना हमने। ठीक है, जब बस इतना सी डालें जितनी आपके पैन में, आपकी कढ़ाई में, आपके बर्तन में जगह। ठीक है, क्या मैं इंशाल्लाह ताला इसको फ्राई करती हूँ। 1-2 मिनट इस तरह देंगे, खुद ब खुद जो ऊपर आ जाएंगे, फिर इंशाल्लाह आपके सामने पड़ जाएगा। अच्छा जी, 1 से 2 मिनट हो गया, मैंने हल्का सा इस तरीके से हिला दिया, इस तरह कर दें। अभी इसको पलट देंगे ताकि सारा कलर एक जैसा हो जाए और ये खस्ता बन जाए। माशाल्लाह मेथी की बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, थोड़ी सी ज़रूर डाला करें। ये सुन्नत रसूल है, सबाब है, शफा है इसमें। ठीक हो गया, चंद पत्ते डालने से कुछ भी नहीं होता, जायका अच्छा आ जाता है। ठीक है, 1 से 2 मिनट और करते फिर इंशाल्लाह ताला आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, 4 से 5 मिनट हो गए, अभी मैं इंशाल्लाह ताला इनको निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से इसका ऑयल अच्छी तरह स्टेन हो जाए, फिर इंशाल्लाह दूसरी भी इसी तरीके से मैं निकालती हूँ। ठीक है, ये फ्राइज़ हमारे जल चुके हैं माशाल्लाह से। अभी मैं इंशाल्लाह ताला इनको निकालती हूँ। देखें कितने खस्ता और मज़ेदार है। मैं इंशाल्लाह ताला इनको निकालती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह पटाटो फ्राइज़ तैयार हो गई है माशाल्लाह। ये देखें आप कैसी अकेली चेली, साथ होगा जनाब टमाटो केचप। उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह ताला आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें। अपना ढेर सा ख्याल रखें, मुझे दुआ में इंतज़ार करें। रेसिपी को ज़रूर ट्राई किया करें। ठीक है, और अच्छा सा फीडबैक किया करें। आपके एक अच्छे से फीडबैक का हमें इंतज़ार होता है, आपकी तरफ से मोहब्बत होती है, प्यार होता है। इसी के साथ एंड करती हूँ। देसी फैमिली देसी किचन को दिया इजाज़त। फ़ी अमानिल्लाह है, अल्लाह हाफिज़।